रुकिए, ये एक ऐसा गट टॉनिक है जिसे अगर सही तरीके से लिया जाए तो कफ, कोल्ड, फ्लू, एलर्जी धीरे धीरे गायब हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये सिम्टम्स को दबाता नहीं है, ये आपके इम्यून सिस्टम को अंदर से इतना स्ट्रांग बनाता है कि बॉडी खुद लड़ना शुरू कर देती है। जब आपका माइक्रोबायोम स्ट्रांग होता है तो आपका इम्यून सिस्टम नेचुरली रोबस्ट और रिजिलियंट बन जाता है। लेकिन सिर्फ एक कंडीशन है, अगर आपका गट रेडी नहीं है तो यही टॉनिक आपको फायदा नहीं, नुकसान भी दे सकता है। लेकिन अगर आपका गट रेडी है तो इससे पावरफुल शायद ही कोई नेचुरल टॉनिक हो। सैकड़ों लोगों ने मुझे खुद बताया है कि इसे लेने के बाद उनका कफ, कोल्ड, फ्लू, एलर्जी धीरे धीरे गायब हो गया, जिससे वो सालों से परेशान थे। अब सवाल ये है, ऐसा क्या है इसमें? कच्चा शहद, हल्दी, अदरक, लहसुन। सिंपल लग रहा है ना? लेकिन जो होने वाला है वो सिंपल नहीं है। जब आप इन सबको मिलाते हैं और इन्हें समय देते हैं तो सिर्फ ये इंग्रेडिएंट्स नहीं रहते, ये जिंदा हो जाते हैं। आज पूरी दुनिया बैक्टीरिया को मारने में लगी हुई है। सैनिटाइजर्स, एंटीबायोटिक्स, हर जगह किलिंग। लेकिन असली सवाल है, कौन से बैक्टीरिया आपको स्ट्रांग बनाते हैं, जिंदा रखते हैं? जब फर्मेंटेशन शुरू होता है, आप सिर्फ खाना नहीं खा रहे होते, आप ट्रांसफॉर्म हुई बायोलॉजी ले रहे होते हैं। सो डे 1 मिक्सचर, डे 2 बदलाव, डे 3 बबल्स। लोग डर जाते हैं, खराब हो गया क्या? नहीं, ये जिंदा हो रहा है। फर्मेंटेशन सड़ना नहीं है, ये एक कंट्रोल्ड प्रोसेस है जहां माइक्रोब्स कंपाउंड को तोड़ते हैं, उन्हें ज्यादा पावरफुल बनाते हैं। लेकिन ध्यान से सुनिए, ये बिगिनर्स के लिए नहीं है। अगर आपका माइक्रोबायोम वीक है और आप सीधे ये शुरू कर देते हैं तो ये उल्टा असर भी कर सकता है। पहले आपको अपनी बॉडी को तैयार करना पड़ेगा। 8 से 12 हफ्ते मेरा प्रोटोकॉल फॉलो करिए। सिंपल खाना, माइक्रोबायोम हीलिंग, कंसिस्टेंसी, तब जाकर आपकी बॉडी रेडी होती है। लोग शॉर्टकट्स ढूंढते हैं, लेकिन हीलिंग हमेशा एक प्रोसेस होती है। एक कांच का जार लें, अदरक, लहसुन, हल्दी डालें, ऊपर से कच्चा शहद डाल दें, सब कुछ उसमें डूब जाना चाहिए। फिर ढक्कन बंद कर दें, रूम टेम्परेचर पे रख दें। रोज आपको कुछ दिनों के लिए उल्टा करना पड़ेगा सो दैट वो डूबा रहे, और इंतजार करें, क्योंकि जो आप बना रहे हैं वो रेसिपी नहीं है, वो एक जिंदा दवा है। ऐसी ही जबरदस्त जानकारी मेरे चैनल पर पहले से मौजूद है। मेरे वीडियोस पड़े नहीं हैं, भरे पड़े हैं ऐसे कंटेंट से जो आपकी सोच को बदल देंगे। अगर आपने अभी तक मेरे वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाइए, एक्सप्लोर कीजिए, प्लेलिस्ट पे प्लेलिस्ट है। और अगर आप इस पे नए हैं, इस चैनल पे, तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलिए, ये हमें बहुत मदद करता है। और हाँ, मेरी पिछली वीडियो में बहुत लोगों ने मुझसे पूछा था ये बनाना कैसे है, तो आज की ये वीडियो मैंने स्पेशली आप लोगों के लिए बनाया है ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप समझ आ जाए। लेकिन अगर आपकी फाउंडेशन स्ट्रांग नहीं है तो ये काम नहीं करेगा। अगर आप सच में अपने हेल्थ को समझना चाहते हैं, अगर आप माइक्रोबायोम को मास्टर करना चाहते हैं, तो आपको मेरा सिस्टम सीखना पड़ेगा। मेरा मेन सिग्नेचर माइक्रोबायोम कोर्स 12 अप्रैल से शुरू हो रहा है, जहां मैं आपको बेसिक से एडवांस तक स्टेप बाय स्टेप लेकर जाऊंगा ताकि आपकी बॉडी
सच में बेनिफिट ले सके। किचन में सब कुछ है, लेकिन नॉलेज के बिना कुछ भी काम नहीं करता। सिर्फ खाना मत खाइए, समझिए, रेस्पेक्ट कीजिए और खुद को ट्रांसफॉर्म होने दीजिए।